हे व्हाट्स अप गाइस, वेलकम बैक विद अनदर वीडियो। दोस्तों आज मैं बात करने जा रहा हूँ MIUI थीम ऑफ द मंथ के एपिसोड नंबर 14 या 15 के बारे में। और यहाँ पे हम जानकारी लेंगे कि भाई इस बार की आपको कौन सी 3 थीम्स देखने को मिल जाती है जो आपको माइंड ब्लो करके रख देंगी। और साथ साथ मैं आपके लेके आती हूँ एक बोनस थीम, सो देख लेना भाई। और यार पीछे थोड़ी बैकग्राउंड में ग्रर आवाज़ें आ रही होंगी तो इसे इग्नोर करना क्योंकि पीछे कंस्ट्रक्शन चल रही है। सो ठीक है, तो चलो यार वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आगे जाके आप ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिस ना करें। अब हम बात कर लेते हैं उन थीम्स के बारे में। तो सबसे पहली थीम जो आपको देखने को मिल जाती है दोस्तों, उसका नाम है फन टच OS DWM2। और यहाँ पे आपको ये थीम देखने को मिल जाती है और इसके अंदर हम क्या खास देखने को मिलता है वो मैं आपको यहाँ पे शोकेस कर देता हूँ। अगर हम बात करें सेटिंग मेन्यू के बारे में तो यहाँ पे आपको डार्क सेटिंग मेन्यू देखने को मिल जाता है। एक तरह से डार्केस्ट थीम आपको देखने को मिल जाती है। स्टेटस बार की अगर हम बात करें तो वॉइस का मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। मेरे को लगता है जैसे वन UI से इन्होंने आइकन्स ले लिए हैं और डार्क मोड के साथ आपको एक अलग ही टाइप की एनिमेशन देखने को मिल जाती है जो काफ़ी अच्छी लगती है। उसके बाद यहाँ पे मेरे को इसका डायलर काफ़ी पसंद आया। और यहाँ पे देख सकते हैं जो डायलर का ये बटन है ये ग्रेडियंट लुक आता है तो मेरे को काफ़ी पर्सनली पसंद आया। नेविगेशन बटन आपको इसके देखने को मिल जाते हैं OnePlus जैसे, जो सही लगते हैं, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पे आपको दिखाता हूँ इसकी लॉक स्क्रीन। तो यहाँ पे लॉक स्क्रीन आपको कुछ इस टाइप की देखने को मिल जाती है जिसमें नॉर्मल फ्राइडे लिखा हुआ है। टाइम तो भाई आता नहीं है और इसको ऊपर स्वाइप करेंगे तो अनलॉक हो जाएगा। ठीक ठाक है, सही है, ओके। और आपको इसके आइकन्स भी आपको कुछ ठीक ठाक से देखने को मिल जाते हैं। तो भाई अगर आपको MIUI 11 की थीम चाहिए, विजेट अच्छा है वैसे, अगर आपको MIUI 11 की थीम चाहिए ना भाई तो आपको क्या करना होगा, आपको इस थीम के रिगार्डिंग कुछ कमेंट्स करने होंगे। अगर कर दिए तो भाई MIUI 11 की थीम आ जाएगी। कमेंट्स कितने करने हैं वो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है। अब हम बात करें थे भैया नेक्स्ट चीज़ के बारे में। तो यहाँ पे आपको जो नेक्स्ट थीम देखने को मिलती है उसका नाम है टेक DWM2। और भाई ये जो थीम मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आई, इसकी लॉक स्क्रीन मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। तो भाई मस्त है। और इसके भी आपको नेविगेशन बटन कुछ इसी टाइप के देखने को मिल जाते हैं। और भाई यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका वॉलपेपर MI लिखा हुआ और जो इसके आइकन्स की वो है फ्रेमिंग है वो इन्होंने बिल्कुल एक ग्लिटरी टाइप की और टेक्निकल टाइप की फ्रेमिंग करी है जो मेरे को काफ़ी अच्छी लगती है। सर्कल यहाँ पे फ्रेम्स हैं वो काफ़ी अच्छे लगते हैं। और यहाँ पे आपको स्टेटस बार कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है। सही है भाई, उससे इंस्पायर्ड है, फन टच OS है, सेम क्रिएटर है तो काफ़ी अच्छा लगता है। विडजेट आपको इसमें आपको डिजिटल क्लॉक वाला देखने को मिलता है, पिक्सलाइज डिजिटल क्लॉक वाला जो टेकी टाइप का लगता है, इसलिए ये वाला विजेट यहाँ पे इंक्लूड करा गया है जो काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। सेटिंग मेन्यू भी आपको इसमें बिल्कुल ही वैसे ही देखने को मिलता है जैसा आपको फन टच OS में देखने को मिल जाता था। ज़्यादा कुछ यहाँ पे आपको चेंज देखने को नहीं मिलता है। ये इन्होंने एक चीज़ यहाँ पे कर दी है, मतलब ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है। डायलर की अगर हम बात करें तो भैया वो भी सेम है डायलर। भाई मेन चीज़ इसकी लॉक स्क्रीन है, बाकी सब तो उन्होंने सेम ही दे दिया है, पता नहीं। तो यहाँ पे हम आपको अगली चीज़ दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आपको जो लॉक स्क्रीन है वो कुछ इस टाइप की देखने को मिल जाती है जो काफ़ी खास है और मेरे को काफ़ी पसंद है। यहाँ पे MI लिखा हुआ और जो गोल गोल को चक्कर घूम रहा है काफ़ी अच्छा लगता है यहाँ पे। और यहाँ पे फ़ोन पे है, आइकन्स हैं, यहाँ पे बस कुछ होता नहीं है इनसे। तो बस यहाँ पे आपको नॉर्मल क्लॉक देखने को मिलती है और ऊपर MI का चक्कर घूम रहा है। तो अगर आपको MI के चक्कर घुमाने में बड़ा इंटरेस्ट आता है तो आप जिस थीम को जाकर उसे डाउनलोड कर सकते हैं और स्वाइप अप करेंगे तो भाई आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। तो भाई ये आपको जो थी ये आपको सेकेंड थीम देखने को मिल जाती है। अब दोस्तों मैंने आपसे कुछ टाइम पहले कहा था कि भाई एक्सक्लूसिवली आपको मेरे चैनल पे डार्क थीम देखने को मिलेगी जो होगी व्हाट्सएप के लिए। बट जिस थीम की मैंने बात की थी वो अभी तक थीम आई नहीं है, बट उससे मिलती जुलती थीम आ गई है और वो आपको व्हाट्सएप को डार्क कर देती है। हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे हम चले जाते हैं अपनी थर्ड थीम की तरफ, तो जिसका नाम है ब्लैक माउंटेन DWM2। और बहुत ही मेरे को काफ़ी कमाल की थीम लगी और यहाँ पे इसको हम रिप्लाई करते हैं और देख लेते हैं भाई थीम में आपको क्या कुछ देखने को मिल जाता है। जिन्हें डार्क थीम पसंद है उनके लिए काफ़ी अच्छी थीम है। और इस थीम को यूज़ करने से ऐसा लगता है कि आप मोनोक्रोम मोड में आ गए, यानी कि ग्रे स्केल मोड में आ गए हैं। यहाँ पे हर चीज़ आपको ब्लैक एंड वाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे देख सकते हैं इसके नेविगेशन बटन बिल्कुल ही सेम है, बस आइकन्स में उन्होंने थोड़ा बहुत चेंजेस करे गए हैं। मेरे को इसके आइकन्स काफ़ी अच्छे लगे, बस ब्लैक एंड वाइट थोड़ा बेकार लग रहा है। विजेट आपको इसका काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। इसका जो फॉन्ट है विजेट का वो मेरे को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पसंद आया है। स्टेटस बार की अगर हम बात करें तो ये भी काफ़ी एनिमेशन के साथ आता है, मतलब यहाँ से आपको 4 ग्रेड देखने को मिलती है। वैसे आपको 2 देखने को मिलती थी, वैसे इसमें आपको 4 ग्रेड देखने को मिल जाती हैं। 4x4 का ही है, मतलब सेम लेआउट को उन्होंने थोड़ा सा मॉडिफाई करके यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो यहाँ ब्राइटनेस स्लाइडर भी उन्होंने सही करा है, ठीक ठाक है। तो ये आपको स्टेटस बार देखने को ऐसा मिलता है। सेटिंग मेन्यू की अगर हम बात करें तो भैया यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है ब्लैक सेटिंग मेन्यू। तो भाई ब्लैक एंड वाइट का मिक्सचर है, मोनोक्रोम मोड ही कह सकते हैं एक तरह से इसको। तो इसमें एनिमेशन भी है,
तो थोड़ी थोड़ी सी एनिमेशन आपको देखने को मिल जाती है। डायलॉग की अगर हम बात करें तो वो भी आपको इसमें ब्लैक वाला देखने को मिल जाता है और काफ़ी यहाँ पे आउटलाइन ड्राइंग जैसा आपको देखने को मिल जाता है डायलर भी। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें इसकी लॉक स्क्रीन के बारे में तो यहाँ पे लॉक स्क्रीन में आपको ज़्यादा चेंज देखने को मिलता है और यहाँ पे एक वॉलपेपर है वो भी ब्लैक एंड वाइट है। मतलब ये बात है भाई, अगर आपको साफ बात, अगर आपको ब्लैक एंड वाइट थीम पसंद है तो ये थीम आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो यहाँ पे आपको जो विजेट है ये आपको बीच में देखने को मिल जाता है और इसका जो खुला पड़ा है मतलब बीच में से, वो भी सही लगता है और ऊपर स्वाइप करेंगे तो आपका फ़ोन लॉक हो जाएगा। तो भाई ये थी हमारी लॉक स्क्रीन। लॉक स्क्रीन में ज़्यादा कुछ खास नहीं है, लॉक स्क्रीन तो पिछली वाली थीम की मस्त थी। तो इससे स्वाइप अप करते हैं और ये फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। भाई इस बार की थीम जो है ना मैं थोड़ी अनोखी टाइप की लाया हूँ, हर टाइप से अलग लाया हूँ। तो यार देख लेना, अगर आपको पसंद आए तो यार लाइक कर देना और बाकी तो देखी जाएगी है ना। लाइक कर देना जरूर अगर आपको पसंद है, मैं समझ जाऊँगा आपको पसंद आई। तो भैया यहाँ पे आपको जो थीम देखने को मिलती है ब्लैक थीम, वो आपको देखने को मिल जाती है इसके अंदर। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हर चीज़ आपको इसमें ब्लैक देखने को मिलती है। और यहाँ पे चल जाए सेटिंग के अंदर तो भैया यहाँ पे भी आपको ब्लैकिश लुक देखने को मिल जाता है। अभी यार फुल ब्लैक थीम भी आएगी तो उसके लिए स्टे ट्यून करना जरूरी है। व्हाट्सएप को काफ़ी यहाँ पे अच्छा इन्होंने बुला दिया है और ब्लैक से यहाँ पे आपको लुक प्रोवाइड करा दिया है व्हाट्सएप के अंदर। तो भाई ये थी हमारी कुछ 3 थीम्स। अब जो बोनस थीम है वो भाई हद से ज़्यादा तगड़ी है, बहुत ही कमाल की थीम है। उसमें आपको सिक्योरिटी में चेंज देखने को नहीं मिलता है। वेरी गुड। अब जो यार लास्ट एंड द फाइनल बोनस थीम है उसका नाम है ब्लैक शार्क 2 और ये थीम तो मैं फ़ैन हो गया यार, इसका बहुत ज़्यादा बड़ा फ़ैन हो गया। अप्लाई दिस थीम नॉट नाउ एंड आपको मैं इसमें दिखाया था आपको इसमें क्या कुछ खास देखने को मिल जाता है। फर्स्टली अगर हम कस्टमाइज थीम में चले जाए तो यहाँ पे आपको बूट एनिमेशन किसी में भी देखने को नहीं मिलती है, तो काफ़ी बेकार बात है। बट भाई ये थीम का आइकन देखो यार, आइकन देखो बहुत ही हद से ज़्यादा कमाल के हैं। नेविगेशन बटन चेंज नहीं है बट भाई जो इसका ओवरऑल लुक है ना बहुत ही कमाल का लगता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसका आइकन मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। एक तो इन्होंने जो अलाइनमेंट करी वो भी काफ़ी यहाँ पे इंटरेस्टिंग है और काफ़ी मस्त सी अलाइनमेंट है। स्टेटस बार भी आपको जिस टाइप का देखने को मिल जाता है नॉर्मल है, तो उसमें ग्रेडिंग सा लुक लाया गया है और टेकिश सा लुक लाया गया है यहाँ पे जो ब्लैक शार्क से इंस्पायर्ड है। उसका यहाँ पे आपको विडजेट है वो भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है और यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे कूल लगता है और लगता है कि भाई ये विडजेट का जो सर्कल है वॉलपेपर के ऊपर ही चिपका हुआ है। ये पीछे हॉर्न की साउंड आ रही होगी इसलिए माफ़ करना, बहुत डिस्टर्बेंस है यार। तो भैया यहाँ पे आपको नेक्स्ट चीज़ मैं दिखाऊँ तो यहाँ पे डायलर आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है जो आपको कुछ इस टाइप का दिखता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। सही लगता है, इंटरेस्टिंग सा डायलर आपको देखने को इसमें मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सेटिंग मेन्यू के बारे में तो वो आपको इसमें ग्रीन टाइप का देखने को मिल जाता है और पीछे जो है ब्लैक शार्क 2 का जो है वो आ रहा है, मतलब वॉलपेपर सा या फिर लुक सा कह सकते हैं। तो भाई ये थी हमारी होम स्क्रीन एंड अब मैं आपको यहाँ पे इसका दिखा देता हूँ लॉक स्क्रीन, जो भाई महान चीज़ है भाई। इससे पहले एक 3D थीम आई थी उसकी लॉक स्क्रीन मेरे को काफ़ी पसंद आई थी, पर अब इसकी लॉक स्क्रीन देखिए भाई साहब बहुत ही कमाल की लॉक स्क्रीन है। अब इसमें आपको एक साउंड भी देखने को मिलती है। मैं इसको फुल करता हूँ और अब देखिए ना, तो भैया ये बहुत ही ज़्यादा कमाल की साउंड है और बहुत ही कमाल की यहाँ पे लॉक स्क्रीन आपको देखने को मिल जाती है। मेरे को पर्सनली काफ़ी पसंद है और ये गोल गोल घूमता है। अब सेटिंग में जाके इसकी सेटिंग भी चेंज कर सकते हैं कि आपको साउंड चाहिए नहीं चाहिए, आपको रोटेशन चाहिए नहीं चाहिए, ये सब आप यहाँ पे जाके चेंज कर सकते हैं। और भाई एक बार दोबारा दिखाता हूँ आपको, भाई साहब बहुत ही कमाल की यहाँ पे आपको साउंड देखने को मिलती है और मेरे को पर्सनली बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है साउंड, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है यार। और ऊपर टाइम आता है और यहाँ पे कुछ चाइनीज़ में लिखा हुआ है, आप उसे चेंज कर सकते हैं सेटिंग में जाके। इसकी ऊपर स्वाइप करेंगे तो आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा और आप टीम का एंजॉयमेंट ले सकते हैं। तो यार बस यही कुछ 4 चीज़ मैं आपके लेके आया था इस बार म्यूजिक मंथ के एपिसोड में। आप मुझे आपको कौन सी जो है सबसे बढ़िया थीम लगी? पर्सनली मेरे को ये वाली बहुत ही ज़्यादा कमाल की लगी। तो ठीक है, बाकी यही था कुछ। और अगर आपको वीडियो पसंद आई और ये थीम इस बार की पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक करें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब वाले बटन को नहीं दबाया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना ताकि आगे जाके वैसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को मिस ना कर दो। सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ऑल्सो, शेयर करना बहुत जरूरी है। अगर आप फैलाएंगे नहीं इस वीडियो को तो फिर भाई लोगों को पता नहीं चलेगा कि कैसे कैसे थीम्स हैं थीम स्टोर के ऊपर। जाइए फैला दीजिए वीडियो को और लाइक सब्सक्राइब शेयर। यार अगर आपको कोई डाउट है ना और आपको मतलब थीम डाउनलोड नहीं हो रही, इंस्टॉल नहीं हो रहा, गड़बड़ है, कुछ लोचा हो रहा है, तो आइए यार इंस्टाग्राम पे मैं आपसे बात कर लेंगे, फॉलो कर लीजिए और यहाँ पे आके आपको डीएम कर दीजिए, मैं आपको आंसर दे दूंगा। या फिर अगर आपको इंस्टा पे ज़्यादातर लाइव वही करता हूँ, टेलीग्राम पे आके आप मेरे को ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे टेलीग्राम पे आ जाइए, यहाँ पे काफ़ी इंटेलिजेंट पीपल हैं। और ऊपर आप देख पा रहे हो स्टेटस बार काफ़ी यहाँ पे ग्रीनिश सा लगता है और काफ़ी अच्छा लगता है। तो भाई यही कुछ था, ठीक है। तो फिर मैं मिलता हूँ नए वाले वीडियो में। टिन्ना में नाइस डे एंड बाय बाय।